लोग सोने जाते हुए या सोकर उठते हुए आपको जम्हाई लेते नजर आते हैं। जम्हाई को नींद आने या बोर होने से जोड़कर देखा जाता है, जबकि होता है इसका उल्टा। जी हाँ, जम्हाई लेते इंसान की नींद आ नहीं बल्कि जा रही होती है। शरीर नींद को दूर कर दिमाग को सक्रिय करने के लिए जम्हाई लेता है। मनोविज्ञान के अनुसार किसी तरह की चिंता, उत्तेजना या सोच से गुजरने के बाद भी हम उबासियां लेते हैं। जब हम जम्हाई लेते हैं तो यह केवल एक चेतावनी नहीं है कि हम थके हुए हैं, यह भी एक तंत्र है जिसे मानव शरीर मस्तिष्क को ताज़ा करने और तंत्रिका तनाव को कम करने के लिए उपयोग करता है।